स्मार्ट गैजेट बनाने वाली कंपनी पोर्टोनिक्स ने अपना एक नया वायरलेस मैकेनिकल कीबोर्ड लॉन्च किया है जिसका नाम है पोर्टोनिक्स हाइड्रा 10। यह आपको बेहतरीन दिखने में और RGB लाइट के साथ में आएगा। इसे आप गेमिंग के दौरान इस्तेमाल कर पाओगे और अफोर्डेबल प्राइस टैग के साथ में आता है। पोर्टोनिक्स हाइड्रा 10 स्मॉल और कॉम्पैक्ट साइज का कीबोर्ड है जिसे आप कहीं पे भी आसानी से लेकर जा सकोगे। 68 की फॉर्म फैक्टर के साथ में आने वाला लाइट वेट ये कीबोर्ड है। 580 ग्राम इसका वेट है। टैक्टाइल टच के साथ में आता है और लीनियर रेट के मिलती है जिससे क्लिकिंग आसानी से हो जाएगी। इसमें RGB लाइट मिलती है जो कि 20 कस्टमाइजेशन ऑप्शन के साथ में आती है और बैकलाइटिंग मिलती है जिससे ये 16.8 मिलियन डिफरेंट कलर प्रोड्यूस करता है। इसके कीज़ डिटैचेबल है और आसानी से रिमूव कर सकते हो जिससे इसे क्लीन करने में आसानी होगी और मल्टीमीडिया शॉर्टकट्स भी मिलते हैं। 4 डिवाइस को एक साथ कनेक्ट करके आप इसे इस्तेमाल कर पाओगे। ब्लूटूथ इनेबल डिवाइस से भी आप इसे कनेक्ट कर पाओगे। 2.4 गीगाहर्ट्ज़ तक का वायरलेस रिसीवर मिलता है। इसमें 1000 मिली एम्पायर का रिचार्जेबल बैटरी पैक मिलता है जो कि USB Type-C पोर्ट के ज़रिए आता है। इसमें 5 दिनों तक का बैटरी लाइफ मिलेगा जो कि वायरलेस यूसेज पे है। वैसे तो इसकी कीमत रखी गई है 2999 रुपये का। वाइट कलर ऑप्शन में आपको मिलेगा। कंपनी के ऑफिशियल वेबसाइट अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट से आप इसे खरीद सकोगे। तो कुछ अनोखा प्रोडक्ट आपके लिए उपलब्ध कराया है पोर्टोनिक्स ने। इसी तरह के नए वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक शेयर ज़रूर करें।